अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको बताऊंगा कि चार्जिंग जैक हॉट एयर गन के बग़ैर तब्दील किस तरह करना होता है। वीडियो को आखिर तक देखें। आजकल जो नए मोबाइल्स आ रहे हैं टच, उनमें ज़्यादातर चार्जिंग जैक इस तरह का लगा होता है और इसके साथ आपको ऑप्टिकल माइक भी नज़र आ रहा है। हॉट एयर गन से जैक उतारें तो ये माइक डैमेज होने का अंदेशा होता है। जिस तरह ये मैं उतार रहा हूँ, आपने भी बिल्कुल ऐसे ही उतारना है। अब इन पॉइंट्स को अच्छी तरह साफ कर लेना है और 4 इनर पॉइंट्स, इनको हमने वायर के ज़रिए क्लियर कर लेना है। ये काम थोड़ा सा मेहनत तलब होता है। इस तरह चार्जिंग जैक रिप्लेस करने से माइक ख़राब नहीं होता। ठीक हो गया जी, इसके 4 इनर पॉइंट्स क्लियर हो गए हैं। चार्जिंग जैक को जिस तरह मैं उल्टा रख रहा हूँ, इस तरह उल्टा रख लेना है और जो इसके 5 पॉइंट्स हैं उधर से हल्का सा दबाव दे देना है और इसके जो 4 पॉइंट्स हैं उनमें हल्का हल्का सोल्डर लगाते जाना है ताकि चार्जिंग जैक की पकड़ हो जाए। चार्जिंग जैक तब्दील करते हुए बाज़ औक़ात माइक डैमेज हो जाता है तो कस्टमर के साथ बहस बन जाती है, लिहाजा चार्जिंग जैक तब्दील करते हुए बहुत एहतियात करेंगे। आप भी चार्जिंग जैक लगाने के लिए काविया के बिट जिस तरह मैंने कटर टाइप बनाई हुई है, इस तरह बना लिया करें। ये आपको नज़र आ रही होगी। इस तरह बनाने से चार्जिंग जैक के जो 5 पॉइंट्स होते हैं वो बहुत अच्छे तरीके से सोल्ड हो जाते हैं और किसी भी किस्म की डबलिंग भी नहीं होती। चार्जिंग जैक लगाते हुए साथ लगा हुआ कंपोनेंट अपनी जगह छोड़ता भी नहीं है, यानी कि उसमें डबलिंग नहीं होती। चार्जिंग जैक को लॉक ज़रूर कर दिया करें। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, लिक्विड लगाने के बाद जैसे ही हल्का सा सोल्डर लगाएंगे तो ये लॉक हो जाएगा इधर से। इस तरह चार्जिंग जैक की मजबूती बढ़ जाती है। चार्जिंग जैक को साफ़ करने के लिए CTC और ब्रश इस सूरत में इस्तेमाल नहीं करेंगे। CTC ज़्यादा लगने से ऑप्टिकल माइक डैमेज हो जाता है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त चार्जिंग जैक लग चुका है और किसी भी किस्म का कोई कंपोनेंट ख़राब नहीं हुआ। जिस तरह चार्जिंग जैक मैंने लगाया है, आप सिर्फ एक दफ़ा इस तरह लगाने की कोशिश ज़रूर करना।